अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और मेरी ये दुआ है कि आप जहां रहें खुश रहें, आबाद रहें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको 7 गायों की लाट चेक करवाई जा रही है और ये सातों गायें इस वक्त चोलिस्तान के इलाके में जिला बहावलनगर मदरसा स्टॉप से 4 से 5 किलोमीटर के फासले पे जनूब वाली साइड पर नवानूर सर चक में अब्दुल रज़ाक चेडू साहब के डेरे पर मौजूद हैं, जहां का आप खुद भी विजिट करके इन गायों को मौके पे मजीद तसल्ली के साथ चेक करके और उसके बाद इनकी पेमेंट करवाकर आप अपनी पसंद की गायों को पाकिस्तान में आप कहीं पे भी अपने साथ भी लेकर जा सकते हैं। अगर आपके पास टाइम की कमी हो तो दोस्तों, इस हवाले से ये पूरे पाकिस्तान में कराची से लेकर कश्मीर तक मुल्क के तमाम इलाकों तक कार्गो की फैसिलिटी भी देते हैं। लिहाजा घर बैठे भी आप इनके साथ मुकम्मल एतमाद के साथ रब्ता करके इस वीडियो में शामिल कोई भी गाय पाकिस्तान में आप कहीं पे भी मंगवा सकते हैं। इन गायों की क्वालिटी के बारे में अगर बात की जाए तो दोस्तों, ये तमाम गायें प्योर चोलिस्तानी और प्योर साहिवाल नस्ल में हैं, जिनकी प्योरिटी का अंदाजा आप इनकी लटकती हुई नाफ और झालर से आसानी के साथ कर सकते हैं। सभी गायों का ताल्लुक दोस्तों पाकिस्तान की लोकल ब्रीड से है। चोलिस्तान के इलाकों से इन तमाम गायों को परचेज किया गया है, लिहाजा पाकिस्तान में इनको आप कहीं पे भी आसानी के साथ रख सकते हैं। गर्मी सर्दी बर्दाश्त करने के ये तमाम गायें भरपूर सलाहियत रखती हैं। इसके अलावा आप अगर चाहें तो इनमें कोई इंपोर्टेड सीमन भी रखवाकर इनसे अपनी मर्जी की ब्रीड भी ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर आजकल ट्रेंड जो है वो ब्राह्मण का चल रहा है, तो ये तमाम गायें ब्राह्मण सीमन के लिए भी बहुत ही परफेक्ट हैं। गिरलैंडो भी रखवा सकते हैं, आप चाहें तो इसमें फ्रीजन का सीमन रखवा कर आगे आप क्रॉस ब्रीड भी इनसे ले सकते हैं। इन 7 में से दोस्तों एक गाय बाकड़ी है जिसके साथ बच्चा मौजूद नहीं है और वो इस वीडियो के आखिर में आपको चेक करवाई जाएगी। जबकि बाकी 6 गायों के बारे में अगर बात की जाए तो दोस्तों 6 में से 4 गायें डिलीवर कर चुकी हैं, जिनमें ज्यादातर गायों के नीचे बछड़ियां मौजूद हैं, जबकि बाकी 2 गायें जो है वो दोस्तों सोने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, तैयार हैं। किसी भी टाइम वो बाकी 2 गायें भी डिलीवर कर सकती हैं। इनको मजीद अगर इस वीडियो के अलावा आप चेक करना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर के जरिए आप अब्दुल रज़ाक साहब के साथ रब्ता करके इन गायों को घर बैठे मजीद वीडियो कॉल पे भी चेक कर सकते हैं। इंतहाई असील शरीफ घर में रखने के लिए बहुत ही परफेक्ट गाय हैं और इनकी कीमत के बारे में अगर बात की जाए तो दोस्तों इनकी कीमतें भी बहुत ही मुनासिब सी कर दी गई हैं। 4-4.5 लाख वाली गाय जो है वो आपको बहुत ही मुनासिब कीमत में ऑफर की जा रही हैं। अगर आप इस वीडियो में शामिल 6 की 6 गायें परचेज करना चाहते हो तो दोस्तों इनकी कीमत जो है वो 3,65,000 रुपए फी पुट्ठे के हिसाब से डिमांड की जा रही है। जबकि आखिर पे आपको जो एक गाय मजीद चेक करवाई जाएगी, जो कि खांकड़ बाकड़ी गाय है, जिसके नीचे 2 टाइम का 6 से 7 लीटर दूध भी मौजूद है, जबकि साथ साथ वो गाय जो है वो 4 मंथ की प्रेग्नेंट भी है। प्रेगनेंसी के हवाले से दोस्तों आपको फुल गारंटियां भी दी जाएंगी। अगर आप चाहते हो तो डॉक्टर को अपने साथ ले जाकर इस गाय को मजीद पास करवाने के बाद भी आप इस गाय की डील बाद में भी फाइनल कर सकते हैं। 7वीं गाय की कीमत जो है वो दोस्तों 2.5 लाख रुपए डिमांड की जा रही है। तो आज की वीडियो में शामिल दोस्तों तमाम गायों की कीमतें और क्वालिटी में बहुत ही शानदार थी। वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। तमाम गायों को तसल्ली के साथ 1 बाय 1 डिटेल के साथ आपको चेक करवाया जाएगा। तो आज की वीडियो जो है दोस्तों हमारी यहीं तक है। अगली वीडियो तक हम आपसे इजाजत चाहते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह के बाद।